मौसम की शुरुआत होने वाली है जिसमें हम खुद को ठंड से बचाने के लिए गर्म कपड़ों का इस्तेमाल करते हैं। साथ ही इस मौसम की शुरुआत होने के साथ ही बीमारियां भी शुरू हो जाती हैं। हालांकि इस मौसम में छोटी सी लापरवाही भी आपके लिए खतरनाक साबित होती है। आपको बता दें कि खांसी जुकाम की बीमारी होना बेहद ही आम बात है। खांसी दो प्रकार की होती है, एक सूखी तो दूसरी कफ वाली। लेकिन दोनों प्रकार की खांसी से आप सबसे ज्यादा परेशान रहते हैं। हर छोटे से छोटे काम को करने में भी आपको काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। इसके अलावा हम कुछ भी सही तरीके से खा या फिर पी नहीं सकते। लेकिन अगर आपने खांसी से जल्द छुटकारा नहीं पाया तो आप टीबी या अस्थमा जैसी खतरनाक बीमारी से ग्रसित हो जाते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि शरीर को ठंड से बचाने के लिए क्या करना चाहिए? अगर नहीं जानते तो आज हम आपको बताते हैं कि कैसे आप ठंडे मौसम में खांसी जुकाम से छुटकारा पा सकते हैं। जी हाँ, शहद को एक औषधीय दवा के रूप में भी जाना जाता है। इसके लिए आप 1 चम्मच शहद और समान मात्रा में मुलेठी पाउडर और दालचीनी पाउडर को एक कटोरे में लें और तीनों को अच्छी तरह से मिला लें और इसका सेवन आप दिन में लगभग 2 बार अवश्य करें। इसका सेवन आप सुबह और शाम को भी कर सकते हैं, लेकिन इसके सेवन के साथ पानी लेना ना भूलें। कुछ ही समय में आप खांसी जुकाम की समस्या से आसानी से निजात पा सकते हैं। कर्नल डेस्क से रानी की रिपोर्ट। अगर आप भी बनना चाहते हैं एंकर और रिपोर्टर, वीडियो एडिटर, कैमरामैन या फिर स्क्रिप्ट राइटर तो हमें संपर्क करें।